दोस्तों, क्या आप जानते हैं ऐसा कौन सा पेड़ है जिसको काटने पर बच्चे की रोने की आवाज आती है? और क्या आपको पता है हमारी उंगली के आकार का भी एक बंदर होता है? आइए जानते हैं। लेकिन इससे पहले आप इंडिया से हैं तो लाइक करें, अदर कंट्री से हैं तो कमेंट करें, मगर लाइक सिर्फ इंडिया वाले ही करना। नंबर 1, मैड्रैग एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसानों से मिलती है तथा इसे काटने पर अंदर से बच्चे के रोने की आवाज आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है। नंबर 2, क्या आपको पता है हमारी उंगली के आकार का भी एक बंदर है जिसका नाम पिग्मी मर्बोसेट है। यह संसार का सबसे छोटा बंदर है। नंबर 3, यह विक्टोरिया क्राउन कबूतर सबसे बड़ा और सबसे सुंदर कबूतर है। नंबर 4, लायर बर्ड नाम का ऐसा पक्षी है जो किसी की आवाज की हूबहू नकल कर सकता है। नंबर 5, आर्माडिलो एक ऐसा जीव है जिसकी त्वचा बुलेट प्रूफ होती है। ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।